श्री राधे कृष्णा। मुझे कुछ दिनों से कफ हो रहा है बहुत ज़्यादा, और कफ सिरप से तो मुझे सख्त नफ़रत है। उसका टेस्ट वो जैसे मुँह में जाती है ना, मेरे को ऐसा लगता है कि मैं वॉमिटिंग कर दूँगी। तो मैं अच्छे से मेडिसिन नहीं खा पा रही हूँ कफ के लिए। तो मुझे किसी ने रिकमेंड किया था कि ये सीतोपलादी चूर्ण है, इसको हनी के साथ मिला के लेना होता है, और ये स्पेशली कफ के लिए ही होता है, आयुर्वेदिक मेडिसिन है। वैसे तो मुझे बैद्यनाथ का चाहिए था, बट जब मैंने दुकानों पे पूछा केमिस्ट शॉप्स पे, तो मुझे हर जगह डाबर का ही मिला, तो इजीली एक्सेसिबल था डाबर का, तो फिर मैं यही ले आई। इस पे लिखा भी है सीतोपलादी चूर्ण खांसी से दे राहत। तो ट्राई करते हैं, अगर मुझे ये वर्थ इट लगा तो मैं आपको ये रेकमेंड करूंगी कि आप लोग भी ले सकते हैं। तो इसका जो डोसेज है उसमें ये है कि 1 टीस्पून आई थिंक इतना ही होगा, हमें ये लेना है। और उसके बाद मुझे लग रहा है मैंने बहुत ज़्यादा ले लिया है, थोड़ा सा कम कर देती हूँ। मतलब इतना बड़ा स्पून है, इससे हमने ये लगा लीजिए आधे से थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। अब इसके अंदर हम हनी मिक्स करेंगे, जितना वो क्वांटिटी में उतना ही हनी, या उससे हनी थोड़ा सा ज़्यादा, ताकि अगर उसका टेस्ट खराब हो तो ज़्यादा पता ना चले। हनी तो कभी नुकसान नहीं करता, अनटिल अनलेस अगर किसी को डायबिटीज नहीं है तो ये रहा हनी। हनी भी हमने ऑलमोस्ट उतना ही क्वांटिटी में लिया है, और ये चूर्ण है। अब इसके अंदर इसको अच्छे से मिक्स करते हैं, मिक्स मिक्स मिक्स। आई डोंट नो इसका टेस्ट कैसा होगा। मैं सिरप से बचने के लिए ये लेकर आई हूँ कि मुझे सिरप ना पीना पड़े। ये एक जेली जैसा फॉर्म हो गया है। मैं आपको भी बताती हूँ कि इसका टेस्ट कैसा है। ऐसे बहुत सारे लोग होंगे मेरी तरह जिनको सिरप से नफरत होगी। मैं गोलियां तो फिर भी कितनी भी खा सकती हूँ, मतलब वो भी ज्यादा नहीं खा सकती, बट स्टिल वो खा सकती हूँ। बट कफ सिरप, पता नहीं क्यों मुझे बचपन से ही सिरप से नफरत है। ये देखिए, ये अच्छे से पूरा पेस्ट बन चुका है। अब मैं आपको इसका टेस्ट बताती हूँ। ऑलमोस्ट ये सिरप जैसा ही हो गया है, बट लेट्स सी, होप फॉर द बेस्ट। आई होप इसका टेस्ट बहुत ज्यादा बुरा ना हो। जय माता दी। इसका टेस्ट तो बुरा नहीं है, ठीक है। ये तो बल्कि कैंडी जैसा लग रहा है। अब देखो इतना बचा है ना, अगर ये दवाई होती तो मैं इसको नहीं पीती, फेंक देती, बट मैं इसको खा सकती हूँ। देखिए, वो पहले ना मैं डाउट में आ गई मैं इसको कैसे अंदर लूँ, कैसे अंदर लूँ। बट जब मैंने अपने, जब भी कुछ ऐसे गंदा होता है ना फील, तो मैं क्या करती हूँ, अपनी सांसों को रोक लेती हूँ ताकि मेरे को ना उसकी स्मेल ना जाए अंदर। इसलिए मैंने अपनी सांसों को रोक लिया। लेकिन जब मैंने उस अपनी सांसों को लेना फिर से स्टार्ट किया, उसकी स्मेल ली और टेस्ट पता चला मुझे, तो ठीक है, टेस्ट टेस्ट बुरा नहीं है, ठीक है, कैंडी जैसा है। अभी जो बचा हुआ है ये भी हम खा लेते हैं। ठीक है, सिरप से तो लाखों गुना बेटर है। और अगर ये मुझे सही लगा, अगर इससे इफेक्ट अच्छा पड़ा, तो मैं आपको 2-3 दिन में बताऊंगी। फिर आप भी आगे से सिरप को छोड़ के आयुर्वेदिक मेडिसिन ही ट्राई करना। और इसके अंदर मैं बता देती हूँ क्या क्या मिक्स है। पता नहीं इसके अंदर क्यों डोसेज वगैरह नहीं लिखा, कुछ भी नहीं लिखा है इस बॉक्स के ऊपर। पता नहीं, आई थिंक ये कार्डबोर्ड बॉक्स में आता होगा, बट मुझे तो नहीं मिला ऐसा कुछ। बस डायरेक्टली उन्होंने मुझे ऐसे पकड़ा दिया ये। बाकी जहाँ तक मैंने ऑनलाइन पढ़ा था, तो उसके अंदर मिश्री, जो कि हमारे गले के लिए बहुत अच्छी होती है, और पीपली, और
और भी काफ़ी चीज़ें थी, जो हमारे गले के लिए अच्छी होती है। तो लेट्स सी मैं बताती हूँ। श्री राधे कृष्णा।